हेलो दोस्तों, जय जोहार, जय आदिवासी। तो दोस्तों आज हमारा गांव में बहुत भयंकर पानी पड़ी। खुदरा एरिया देखो दोस्तों, भारी काम पानी पड़ी दोस्तों। ये अगो देखा तुम खुदरा कोसा का एरिया। चलो आगे वीडियो में बना रहो। गाजी हाल पानी चालू से दोस्तों, बहुत भयानक पानी पड़ी दोस्तों, आंधी तूफान। पानी हाथ भी चाली जो दोस्तों, थोड़ी कई सब खेते भरते था। दोस्तों यो जाए खुदरू पानी वही पानी आई लगी दोस्तों। कसं काय देखा है खुदरू। छतरी की पानी आएगी दोस्तों, देखा तो तुम दोस्तों यो घर नहीं नव्या उड़ा दे दो मैंने यो खपड़ो। हेलो दोस्तों यो कसा कर दे दो, आका पानी बहुत बेकार आई। दोस्तों वीडियो देख सकते तुम आखिर तक, बहुत बेहतर पानी अभी भी चाली रही। ये देखो डांडा वांडा हेड दे दो दोस्तों, ये डूबा भी खुदरा है ये। दोस्तों वीडियो देख लेना, कैसा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर कर दिया दोस्तों। मैंने हतरत आज के वीडियो में हतरत मिल जाओ अगला वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।